Let's start with the assertions and reason, and I told you the options. First option is both assertion and reason is correct, and reason is the correct explanation of the assertion. Second is assertion and reason both are correct, but reason is the not correct explanation of the assertion. Assertion is true, reason is false. Assertion is false, reason is true. Okay, third and fourth option you have to check whatever is given in the exam. Right, sometime they change the third and the fourth statement. First two statements same rehti hai. Yes, aisa nahi hota. Listen the assertion and reason, then give me the answer. Right, first assertion: when a beam of light is passed through a colloidal solution placed in a dark place, the path of beam becomes visible. Right, so that means what we have to see in this assertion, humne colloidal solution ke properties we have to learn, hai na? So properties of, just revise kyunki main sath sath dono cheeze kar rahi hu. Properties of colloidals, no need to see the book. Properties of colloidal, what we had done, we had done the solution, we had done the suspension, we had done the colloidals. Solution, that is uttar. Why I am revising? Solution, salt in water. Example, suspension, sand in water. Colloidal, blood. Ab properties learn aa gayi sabki? Theek hai, ab properties learn hui? Aa gayi sabko yaad? Theek hai, what we had done in the colloidal, that is example, blood. So blood is looking like homogeneous, but actually it is a, theek hai? What are the other properties? We cannot see the particles with the naked eyes. Other colloidal. Huh? Can you see the RBC, WBC, platelets in your blood? Can you see the protein present in the milk? That's why I'm telling, remember the example in your mind. That's why I'm telling you to remember the examples so that immediately you can write down the points without any cramming. Right, assertion is when a beam of light is passed through the colloidal solution placed in a dark place, the path of the light becomes visible. Colloidal mein visible hoti hai, colloidal mein Tyndall effect hota hai. Right, then reason, light gets scattered by the colloidal particles. Kya hai assertion reason ki which option? Yes, online student, which option? Assertion and reason both are correct, and reason is the correct explanation of the assertion. Getting my point? Ab thode thode samajh aa rahe hain? Theek hai, let's, naturally we will do. Second hai, property ye samajh aa gayi ki colloidal mein kyun hota hai Tyndall effect? Kyun hota? क्या सस्पेंशन में आती है बिकॉज ऑफ द पार्टिकल साइज. सेकेंड असर्शन, मिक्सचर ऑफ बेंजोइक एसिड, सुनो, एंड लैप्थलीन कैन बी सेपरेटेड बाय क्रिस्टलाइजेशन फ्रॉम वॉटर. सेपरेटेड बाय क्रिस्टलाइजेशन फ्रॉम वॉटर. रीजन है बेंजोइक एसिड इज सोल्यूबल इन हॉट वाटर बट नैप्थलीन इज इनसोल्यूबल इन हॉट वाटर. क्या नहीं समझ आया? इन एनी केस ये वर्ड आ गया बेंजोइक एसिड तो क्वेश्चन को वैसे तो चलो नहीं होगा बट स्टिल ट्राई टू अंडरस्टैंड बट एक्चुअली उसने बोल दिया ना रीजन में दे आर सेइंग कि दैट आर सेपरेट. पहले असर्शन में दे आर सेइंग बाय वाटर क्रिस्टलाइजेशन. इन द रीजन दे आर सेइंग कि दैट इज सेपरेटेड बिकॉज दैट बेंजोइक एसिड इज सोल्यूबल इन वाटर. नैप्थलीन तो होगा नहीं, ठीक है, तो दैट मींस जो सॉल्यूबल हो गया उसके हम क्रिस्टल बना सकते हैं, ठीक है, तो इसको चलो लीव कर देते हैं क्योंकि आपका बुक का नहीं है. वी कैन लीव बेटा, वी विल सी. अ सॉल्यूशन ऑफ टेबल सॉल्ट, सॉल्यूशन ऑफ टेबल सॉल्ट इन अ ग्लास ऑफ वाटर इज होमोजीनियस, ठीक है. रीजन,
A solution having different composition throughout is homogeneous. Assertion is, a solution of table salt in a glass of water is homogeneous. Reason is, solution having different composition throughout is homogeneous. Yes, Titiksha, Harmeet, Dharya, give answer of this question. Beta, book ko dekhne ki zarurat nahi. Question mein, assertion mein kya bola? In assertion, but I am saying, yes, Titiksha, unmute yourself. Ma'am, I was not able to hear you. Please repeat again. A solution of sodium chloride in water is a homogeneous. Reason, a solution having different composition throughout is homogeneous. Assertion kya hai? Table salt is the sodium chloride or the salt dissolved in water na? Ma'am, assertion is true. Reason is also true, but reason is not the correct explanation of assertion. No, assertion is true, reason is false, because a solution having same composition throughout is homogeneous. वहाँ पे वो बोल रहा है, a solution having different composition is throughout homogeneous. Homogeneous, uniform composition. वो सेम होनी चाहिए. मैम मुझे लगा कि वहां पे वर्ड है डिफरेंट, वहां पे डिफरेंट वर्ड. हाँ, गॉट इट भाई, समझ आया मैम? आपको आया? बाकी सबको मैम? नेक्स्ट मैम मुझे लगा कि सेम कंपोजिशन. कोई बात, नेक्स्ट है. कुछ क्वेश्चन आया. अ मिक्सचर ऑफ शुगर एंड बेंजोइक एसिड कैन बी सेपरेटेड बाय shaking with, नहीं ये रहने दो, leave it. In sublimation, a substance changes directly from solid to vapors without passing through liquid state and a vice versa. बिल्कुल सही है. Okay, reason है, distillation involves two processes, that is vaporization and condensation. Distillation, हमने बनाया था alcohol और water को, करा था वो evaporate हुआ, डिस्टिल्ड मतलब नीचे क्लियर हो गया, वेपर्स आ गए. वी विल डू द कंडेंसेशन. में क्या होता था वहां पे डिस्टिलेशन में? क्या है? कंडेंसर लगा हुआ है जो वेपर्स को ठंडा करता है एंड ड्रॉप्स आते हैं. नाउ रीजन क्या बोला मैंने? डिस्टिलेशन इन्वॉल्व्स टू प्रोसेसेस, दैट इज इवेपोरेशन एंड कंडेंसेशन. यही दो हुए थे. बट हमारा रीजन क्या, असर्शन क्या था? सब्लिमेशन. रीजन क्या है? डिस्टिलेशन. दोनों अलग अलग मेथड्स हैं. सो व्हाट इज दैट सेकंड ऑप्शन? असर्शन एंड रीजन बोथ आर करेक्ट, बट दैट इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. अब समझ आ रहा है सच्ची में? पक्का? चलो नेक्स्ट इज, अ सॉल्यूशन एग्जिबिट्स टिंडल इफेक्ट. सोल्यूशन एग्जिबिट्स टिंडल इफेक्ट. सोल्यूशन ये टिंडल इफेक्ट देता है. सोल्यूशन क्या है? शुगर इन वॉटर, सॉल्ट इन वॉटर, वो टिंडल इफेक्ट देता है? नहीं देता. दैट मीन्स असर्शन क्या है? रॉन्ग. रीजन पहले सुन तो ले. रीजन, पार्टिकल्स आर वेरी स्मॉल इन साइज. असर्शन एंड रीजन आर बोथ ट्रू. कैसे ट्रू? प्रतीक्षा, आई मैम, द सॉल्यूशन इफेक्ट, सॉल्यूशन नहीं देता. टिंडल इफेक्ट विल गिवन बाय द टू थिंग्स, सस्पेंशन एंड कोलाइडल, राइट? सो यहाँ पे असर्शन इज फॉल्स, रीजन इज करेक्ट. तो ऑप्शन बी. नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलाइडल सॉल्यूशंस आर स्टेबल एंड द कोलाइडल पार्टिकल्स डू नॉट सेटल डाउन. एग्जाम्पल क्या करा था कोलाइडल का? ब्लड. ब्लड के पार्टिकल्स, ब्लड सोच के चलो, कोलाइडल सोल्यूशन आर स्टेबल, ब्लड स्टेबल है, ठीक है, एंड कोलाइडल पार्टिकल्स डू नॉट सेटल डाउन. मिल्क कोलाइडल,
I am asking about the lemonade. Lemonade is what? Lemonade is the solution. Solution is homogeneous. That is the lemonade. बच्चे तू आप लेमोनेड में ना काली मिर्च पेपर सब कुछ मत डालो. I am asking only the sugar in water and salt in water. हाँ, I am not taking it as a स्वाद अनुसार. Reason is, assertion is clear. Assertion मैंने क्या बोली है? Colloidal solution are stable and the colloidal particles do not settle down. Blood के particles बैठ तो नहीं जाते. Milk में से protein separate नहीं होता. Okay. अब रीजन क्या है? ब्राउनियन मूवमेंट काउंटर्स द फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्टिंग ऑन द कोलाइडल पार्टिकल्स. ब्राउनियन मूवमेंट, व्हाट इज ब्राउनियन मूवमेंट? जिगजैग मूवमेंट. पार्टिकल्स आर प्रेजेंट इन द कोलाइडल सॉल्यूशन, नो डाउट दे विल नॉट सेटल डाउन एट द बॉटम, बट इन द ब्लड आरबीसी डब्ल्यूबीसी दे आर मूविंग. तो दे आर मूविंग. तो उसने क्या कहा है कि ब्राउनियन मूवमेंट काउंटर्स द फोर्स ऑफ ग्रेविटी acting on the colloidal particles. जो Brownian movement है, Brownian movement is what? Movement. Brownian movement is movement, zigzag movement or whatever movement. Movement of particles encounters the gravity, encounters the gravity acting on the colloidal solution. यानी कि movement जो है उनको settle down नहीं होने दे रही. तो what is the answer? Both are true. पहले हम कह रहे हैं कि they will not settle down. बिल्कुल सही है. फिर हम कह रहे हैं क्यों नहीं हो रहे? Because of the Brownian movement encounters the particles. Gravity पे उसके effect करता है कि वो बैठने नहीं देता. So both are correct and that is the correct explanation of the assertion. समझ आया कि नहीं? बच्चे समझ आया? नहीं आया? I will explain again. Sure. बट अब ट्राई ना करना, यही तो ट्राई. चलो कोई बात नहीं, वी आर डूइंग फर्स्ट सेकंड टू सेकंड थर्ड टेस्ट कर रहे हैं ना, वी विल डू इट अगेन, डोंट वरी. नेक्स्ट इज, ठीक है ना, रीजन मैंने आपको बता दिया, ड्यू टू द कांस्टेंट मूवमेंट ऑफ द पार्टिकल्स दे डू नॉट सेटल डाउन. चलो एनी हाउ, नेक्स्ट इज टिंडल इफेक्ट इज ऑप्शनल प्रॉपर्टी. टिंडल इफेक्ट इज एन ऑप्शनल प्रॉपर्टी. रीजन, इलेक्ट्रोफोरेसिस इज एन इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी. टिंडल इफेक्ट वो है ऑप्शनल प्रॉपर्टी है, नेचुरली एक अलग प्रॉपर्टी है. टिंडल इफेक्ट इज ऑप्शनल प्रॉपर्टी, वो है एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है ना. इलेक्ट्रोफोरेसिस इज एन इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी. इलेक्ट्रोफोरेसिस होता है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी. इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी है वो. Both assertion and reason are true, but that is not the correct explanation of assertion. जो coagulation होती है ना colloidal particles की, coagulation मतलब particles का जो इकट्ठा हो जाना है ना, जो coagulation of particles है under an electrical field is called electrical property. जो आप centrifugation में करते हैं तब वहां पे हमारे सैंपल ब्लड के सैंपल वहीं सेपरेट होते हैं, तो उसमें जो है एक्चुअली क्या कहा उसने कि टिंडल इफेक्ट एक एडिशनल प्रॉपर्टी है. ये हमारी बात हो गई. अब उसने कहा कि वहां पे ये जो इलेक्ट्रोफोरेसिस है वो इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी है. ठीक है, व्हाट इज इलेक्ट्रोफोरेसिस? टिंडल इफेक्ट वो है, बिल्कुल सही है. इलेक्ट्रोफोरेसिस इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी है. क्यों है? क्योंकि इलेक्ट्रिक जब हम करंट पास करते हैं या हम उसको सेंट्रीफ्यूगेट करते हैं तब उसके पार्टिकल जो है सेटल डाउन हो सकते हैं. तो वो दोनों अपनी जगह पे सही है कि वो इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी है और वो एडिशनल प्रॉपर्टी है, बट वो एक दूसरे को सपोर्ट नहीं कर रहे. तो बी ऑप्शन इज देयर. बोथ असर्शन एंड रीजन आर करेक्ट, बट रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मिक्सचर ऑफ एसीटोन एंड मिथेनॉल. और मिथेनॉल वो भी एल्कोहल, जैसे एल्कोहल को करते हैं ना मिथेनॉल. ऑल वर्ड जो होता है ना, इथेनॉल मिथेनॉल, दीज आर कॉल्ड द एल्कोहल्स. ठीक है, जैसे कल मैंने लिखा था C2H5OH. ये जो दो चार चीजें न्यू वर्ड सुनते हो वो नोट कर लो.
C2H5OH हमने लिखा था एंड आई टोल्ड यू दिस इज कॉल्ड अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल बोलते हैं या इसको बोलते हैं इथेनॉल। ठीक है, ओल वर्ड आ गया ना पीछे, दैट मीन वी आर टॉकिंग अबाउट द अल्कोहल। ठीक है, क्वेश्चन है अ मिक्सचर ऑफ एसीटोन एंड मिथेनॉल कैन बी सेपरेटेड बाय फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। एसीटोन अल्कोहल है, वो भी एक मतलब स्पिरिट की तरह है, दैट विल इवेपोरेट इजीली, नेल पॉलिश रिमूवर एंड ऑल दैट। एसीटोन, एसीटोन भी अल्कोहल है। ठीक है, मिथेनॉल भी अल्कोहल है। एंड एसीटोन क्या है, विद द बॉडी हीट इट वेपोराइज, दैट मींस उसका टेम्परेचर क्या होगा, वेरी लेस। ठीक है, उन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना हुआ टेम्परेचर का, हमने फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहां करा था और डिस्टिलेशन कहां करा था। डिस्टिलेशन इज फॉर द मिसिबल लिक्विड, फ्रैक्शनल इज ऑल्सो फॉर द मिसिबल लिक्विड, बट वेन द टेम्परेचर बिटवीन देम इज लेस देन 25 केल्विन। इफ यू रिमेंबर मैंने वहां पे लाइन बोली थी कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हम कहां करते हैं, जब दो सब्सटेंसेस के बीच का टेम्परेचर 25 केल्विन से कम है, सो दैट जो ऊपर फ्रैक्शनेटिंग कॉलम है जहां बीड्स लगे हैं उसको टाइम मिल जाए, मतलब दैट एक्ट एज अ स्पीड ब्रेकर कि एक इवेपोरेट होके गया तो दूसरे को टाइम मिल गया उसके बीच में से जाने का टाइम। हाँ, दैट मीन्स टेम्परेचर लेस है, वहां पे हम क्या करते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। कितना टेम्परेचर लेस होता तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, 25 केल्विन, लेस देन 25 केल्विन, एट दैट टाइम वी विल डू द फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। अब क्वेश्चन आपको बोला था एसीटोन एंड मिथेनॉल कैन बी सेपरेटेड बाय फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। द डिफरेंस बिटवीन देयर बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी लेस, रीजन दे रहा है डिफरेंस इन देयर बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी लेस। बोलो विच ऑप्शन, तो ये रीजन दिया, असर्शन दिया था दैट इज बाय द फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। हाँ बोलो बोलो बिना, हाँ ए, बोथ असर्शन एंड रीजन इज करेक्ट, एंड रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द असर्शन। नेक्स्ट है हमारे पास अ मिक्सचर ऑफ कैम्फर एंड अमोनियम क्लोराइड, मिक्सचर ऑफ कैम्फर एंड अमोनियम क्लोराइड कैन बी सेपरेटेड बाय सब्लिमेशन, ट्रू राइट। देन रीजन इज कैम्फर ऑन हीटिंग सबलाइम्स अमोनियम क्लोराइड डज नॉट। Which option? पहले मुझे सिंपली ये बताओ कैम्फर सब्लिमेशन करता है अमोनियम क्लोराइड, बुक खोल लो, अमोनियम क्लोराइड इज ऑल्सो सबलाइम। ठीक है, अमोनियम क्लोराइड ऑल्सो सबलाइम, अ मिक्सचर ऑफ अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, मिक्सचर ऑफ अमोनियम क्लोराइड कैम्फर सैंड। अगर मैं अमोनियम क्लोराइड और सैंड लेती हूँ, फोज इधर ब्रिजेश ऑल ऑफ यू लिसन, अमोनियम क्लोराइड कैम्फर दे सबलाइम। ठीक है, इफ आई एम टेकिंग द मटेरियल अमोनियम क्लोराइड एंड सैंड, विच वन विल सबलाइम, अमोनियम क्लोराइड राइट। नाउ आई एम टेकिंग कैम्फर एंड अमोनियम क्लोराइड, विच वन विल सबलाइम, बोथ, बोथ आर शोइंग द सब्लिमेशन राइट। अब रीजन उसने बोला है कैम्फर ऑन हीटिंग सबलाइम अमोनियम क्लोराइड डज नॉट, क्या फॉल्स है, असर्शन इज ट्रू रीजन इज फॉल्स। रीजन क्यों फॉल्स है, बिकॉज बोथ कैम्फर एंड अमोनियम क्लोराइड शो, सी असर्शन इज ट्रू रीजन इज फॉल्स, दैट इज बोथ अमोनियम क्लोराइड एंड कैम्फर सबलाइम। ठीक है, नोट करिए ये लाइन, करिए आप लोगों ने नोट। नेक्स्ट इज अ मिक्सचर ऑफ ग्लूकोज, ये भी रहने दो, हॉट
हॉट वाटर इज यूज्ड, ये बेंजोइक एसिड पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं बुक में, नहीं नहीं बुक का नहीं है तो नहीं आएगा, बट आपको बेंजोइक का मैं बता ही रही हूँ बार बार कि वो हॉट वाटर, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन से वो क्रिस्टल बनाता है, ठीक है, दैट कैन बी सेपरेटेड। ठीक है, यहाँ क्वेश्चन क्या है, हॉट वाटर इज यूज फॉर सेपरेशन ऑफ बेंजोइक एसिड फ्रॉम नेफ्थलीन, वही हमने पहले भी क्वेश्चन करा था कि हॉट वाटर के साथ वो डिसॉल्व होकर वाटर क्रिस्टलाइजेशन बनाएगा, नेफ्थलीन डिसॉल्व नहीं होता, यही बात करी थी। अब वो कहता है कि व्हेन अ क्रिस्टल इज फॉर्म इट टेंड्स टू लीव आउट द इम्प्योरिटीज, पहली लाइन तो बिल्कुल सही है, हॉट वाटर में बेंजोइक एसिड डिसॉल्व हो जाता है, वेयर एज नेफ्थलीन नहीं होता, ये तो हमारी बात सही है। दूसरा रीजन क्या दे रहा है कि जब क्रिस्टल बनते हैं, ठीक है, इट टेंड्स टू लीव आउट द इम्प्योरिटीज, नेचुरली अब हम नेफ्थलीन ले रहे हैं तो क्रिस्टल बनाने हैं तो इम्प्योरिटीज जो है सेपरेट हो जाएंगे, दैट मींस बोथ आर करेक्ट बट दैट इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द असर्शन। ठीक है मैम, असर्शन एक बार ये रिपीट करना है इसका, हॉट वाटर लिख लो, चाहे ये लाइन लिख लो, वैसे तो नहीं डालेंगे बट इट जस्ट इंक्रीज योर नॉलेज ऑल्सो कि हॉट वाटर इज यूज टू यूज फॉर सेपरेशन ऑफ बेंजोइक एसिड, यूज फॉर सेपरेशन ऑफ बेंजोइक एसिड फ्रॉम नेफ्थलीन, क्योंकि जब आप नेट पे भी पढ़ोगे क्वेश्चन तो तभी कर पाओगे, बेंजोइक एसिड दैट मीन्स इट इज सॉल्यूबल इन वॉटर है। ठीक है, नहीं नहीं मैम, बेंजोइक एसिड क्या है, एसिड की फॉर्म है, लाइक अभी यू विल डू इट लेटर ऑन, लाइक इथेनोइक एसिड उसमें बेंजोइक एसिड्स होते हैं, राइट, सो वी विल नॉट डू इट हेयर इन दिस क्लास, सो जस्ट लर्न दिस थिंग कि दैट कैन बी डिसॉल्व इन वाटर, हॉट वाटर। चलिए एमसीक्यूज आई एम गोइंग टू आस्क, लिसन द स्टेटमेंट्स, विच वन इज करेक्ट, करेक्ट बतानी है, इसलिए हर पे ध्यान रखना क्या बोला। All the constituent particle of a pure substance are the same in their chemical nature. All the constituent particles of a pure substance is same their chemical nature. What is the characteristic of pure substance? They are having the same. So, yani ki this is the correct statement. Second statement. A pure substance consists of a single type of particle. Yehi hota hai. थर्ड स्टेटमेंट, मोस्ट ऑफ द मैटर अराउंड अस एग्जिस्ट एज मिक्सचर ऑफ टू और मोर कंपाउंड्स, हमारे आसपास जितने भी आपको कंपाउंड्स देखने के लिए मिलते हैं, मैटर मिलते हैं, दीज आर द कंपाउंड फॉर्म, तो ऑप्शन तीनों ही सही है, तो हमारे पास ऑल ऑफ अबव। सेकेंड क्वेश्चन, इफ द कॉम्पोनेंट ऑफ सब्सटेंस कैन बी सेपरेटेड बाय अ केमिकल चेंज, If a component of a substance, substance का एक component can be separated by a chemical change, only then it is a एक component को separate करना है substance में, वो substance क्या है, वो substance क्या है, element है, mixture है, compound है, none of these है, कंपाउंड है, वॉटर H2O, दिस इज अ कंपाउंड, इट कैन बी सेपरेटेड बाय अ केमिकल मेथड, वी आर नॉट सेपरेटेड हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन फ्रॉम द वॉटर, ठीक है, कंपाउंड कैन बी सेपरेटेड बाय अ केमिकल मेथड, इज इट क्लियर, व्हाट टाइप ऑफ मिक्सचर आर सेपरेटेड बाय क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टलाइजेशन से कौन से सेपरेट होते हैं, लिसन, मिक्सचर इन विच वन कंपोनेंट इज सॉल्युबल इन अ सॉल्वेंट, सेकेंड ऑप्शन अ मिक्सचर इन विच इंप्यूरिटीज आर सॉल्युबल इन वॉटर, ये तो गलत ही है, थर्ड ऑप्शन मिक्सचर इन विच बोथ द कॉम्पोनेंट्स आर सॉल्युबल इज सॉल्वेंट, अगर दोनों सॉल्युबल हो जाएंगे देन हाउ वी कैन सेपरेट, यानी कि यह भी गलत है, फोर्थ वन अ मिक्सचर इन विच बोथ द कॉम्पोनेंट्स आर इनसॉल्युबल इन वॉटर, वो भी गलत है, दैट मीन्स द फर्स्ट ऑप्शन, इसके बीच में एक जो है सॉल्युबल है तो वी कैन रिमूव, अभी हमने बेंजोइक एसिड एंड नेफ्थलीन करा कि उसमें इंप्योरिटीज नीचे बैठ जाती है, राइट, ए ऑप्शन हुआ,
डी ऑप्शन था मिक्सचर इन विच बोथ द कंपोनेंट्स आर इनसॉल्युबल. अगर दोनों ही इनसॉल्युबल है हाउ यू विल सेपरेट इट आउट, वी आर नॉट एबल टू सेपरेट, है ना. नेक्स्ट क्वेश्चन, द zigzag मूवमेंट ऑफ dispersed फेस, zigzag मूवमेंट ऑफ dispersed फेस पार्टिकल इन अ कोलाइडल सिस्टम इज नोन एज. चलो ये तो पता ही है, happy to listen, at least all of you know this thing, the Brownian movement. सुनिए next question. A student mixed a small amount of iron filling. ये question बहुत आता है, so please listen. A student, ये question लिख लो, ये आपको बहुत बार, and whenever you will read the NCERT or the MCQs or book or net, you will find this question. इसको समझ भी लेना. A student mixed a small amount of iron filling, ठीक है, उसको Fe लिख लो नीचे, थोड़ा नीचे दो तीन लाइन छोड़ के लिखो Fe, सिंबल लिखो आयरन का, एंड सल्फर पाउडर इन अ डिश, नीचे लिखो Fe प्लस S, ठीक है. ठीक, आयरन फिलिंग एंड सल्फर इन अ डिश, सल्फर पाउडर इन अ डिश, ठीक है, नीचे लिख लिया Fe प्लस S. He could not affect the separation by a simple hand picking. नहीं कर सकता, कर सकता है कि नहीं? Which liquid could you suggest to affect the separation? क्यों? Definitely magnet से हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है. बट अगर दोनों पाउडर्ड फॉर्म में है तो सल्फर उसको रोकेगा. अब यहाँ पे एक लाइन और लिख लीजिए, वैसे भी ये हमने करा था, Fe plus S आयरन सल्फाइड बना देता है, जो कि मैग्नेटिक सेपरेशन से हम आयरन को कर सकते हैं. लेकिन जब उसके साथ कंपाउंड बन गया, ठीक है, जब हमने इन दोनों को मिक्स कर दिया तो वो कंपाउंड बन गया. कंपाउंड कैन नॉट बी सेपरेटेड बाय अ फिजिकल मेथड, दैट कैन बी सेपरेटेड बाय अ केमिकल मेथड. अब यहां पे एक लाइन और लिख लीजिए, सल्फर इज सोल्यूबल इन, इसको स्टार लगा लो कि ये लाइन याद रखनी है, सल्फर इज सोल्यूबल इन कार्बन डाइसल्फाइड. जो सल्फर होता है दैट इज सोल्यूबल इन कार्बन डाइसल्फाइड, एक सोल्यूशन है जिसके बीच में सल्फर डिसॉल्व हो जाता है, जबकि आयरन फिलिंग्स नहीं होंगी, ठीक है. वो तो चलो लग गया, मतलब मैंने मेन मोटिव मेरा समझाना था, सबको समझ आया बेटे?